म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कमिश्नर सत्यनारायण ईएनसी श्रीधर ने निर्मल जिला कलेक्टर मुशर्रफ अली फारूकी के हमरा शहर भैंसा में हुई हालिया शदीद बारिश से तबाहशुदा पुलों और सड़कों का मुआयना किया। शहर भैंसा में सैलाब से मुतासर इलाकों का इंजीनियर इन चीफ और जिला कलेक्टर मुशर्रफ अली फारूकी और दीगर अहदेदारों ने खान आटो नगर और गड्डनाबागो प्रोजेक्ट स्ट्रीम लाइन एरिया का मुआयना किया। ईएनसी अफसर को हाई लेवल पुल, ग्रिड वॉल, बाईपास रोड, खान आटो नगर हाई लेवल पुल की तामीर के लिए 50 करोड़ की तजावीज, मेजर माइंस ड्रेनेज, कलवर्ट, सेंट्रल लाइटिंग, फवाल्स, शमशान घाट, कंपाउंड वॉल और हरियाली वगैरह के लिए 14.80 करोड़ की तजावीज पेश की। इस प्रोग्राम में आरडीओ लोकेश्वर, जाबिर अहमद वाइस चेयरमैन, म्युनिसिपल कमिश्नर भैंसा तहसीलदार के अलावा दीगर मौजूद थे।